Bismillahirrahmanirrahim. Today is a very important lecture regarding the pathogenesis of psoriasis. Since the advancement of biological therapy in psoriasis, this pathogenesis has gained a lot of importance. And without understanding the pathogenesis of psoriasis, you cannot understand the mechanism of actions of these biological agents. And mind it, these biological agents are not only important now in examination, but also in day-to-day practice, as I could say that these are the future of dermatology. These drugs are very rapidly coming up, and almost all the disease processes in which there is some inflammatory basis of etiology, these biological agents are being used. Being used in cancers like in malignant melanoma. So this lecture would first cover the basis of the pathogenesis of psoriasis, and then I would like to touch briefly about the different biologics which are being used in psoriasis, and along with that I would like to discuss with you the do's and don'ts of biological therapy. So the first section of my talk is psoriasis. Psoriasis, you all know, is a common genetically determined hyperproliferative and inflammatory disease, which is characterized by well-demarcated erythematous scaly plaques that have a predilection for scalp, extensor, elbow, and knee. The first two rows are important, because rest we all know that it is a genetic hyperproliferative and inflammatory disorder. And this is the basis of this pathogenesis of psoriasis. It is a disease of variable morphology, as the Guckerman predicted. It is incurable, you all know, but temporary improvement can occur with topical systemic therapy or phototherapy and the biological agent. Duration of relapse varies from patient to patient. The choice of therapy is determined by the age, sex, occupation, general health, site, severity, and type of psoriasis. So don't consider that only the area of psoriasis involved would determine the choice of therapy. The goal of treatment is to clear each episode and to prevent recurrence as long as possible. So there is, this would not be the goal that the patient should remain with the disease with the mild symptoms. This is not never the goal, goal of treatment. So incidence and prevalence. According to data available, prevalence of psoriasis in Western Europe and Scandinavia is between 1.5 to 3%. It's higher in Norway, but no such data is available in Pakistan so far. In 1955, the epidemiological survey showed two peaks of the disease: an early onset disease, which occurs in teenagers from 16 to 22 years. This kind of age onset would result in unstable psoriasis. The psoriasis, which goes to erythroderma and to pustular psoriasis. Late onset is seen in middle ages, that is 37 to 60 years. And this is a kind of stable psoriasis. These are a few provocative factors. I have included it before the pathogenesis, because after pathogenesis, we would directly go to biologics. So the provocative factors include trauma, which can be physical, chemical, inflammatory, or psychogenic. Cobner and reverse Cobner phenomena comes under these provocative insults. Then infections. There's a confirmed role of now streptococcal antigen in provoking guttate psoriasis. And it also have a role in the pathogenesis of the plaque psoriasis as well, as I will discuss further. Endocrine factors. Endocrine factors would include there are two peaks of psoriasis, as I've already told, and there's lots of relation with menstruation
And even the pustular psoriasis is provoked by pregnancy. So there is a relationship between a puberty and a menopause. Menopause would result in improvement, and puberty would increase, would result in worsening of the disease. Ultraviolet light, it has both the beneficial as well as the harmful effect in psoriasis. Metabolic factors. Nowadays, there is a lot of work being done on psoriasis being a metabolic disease. So the metabolic syndromes that include hyperlipidemias, hypercholesterolemias, thyroid diseases, diabetes, obesity, they are all now the contributing factors in psoriasis. People are working a lot on these phenomena, and it's being observed that psoriatics are frequently obese, they are frequently having hypercholesterolemia, frequently having diabetes and other similar metabolic conditions. You all know, and you should all know about the drugs that aggravate psoriasis. That include lithium, beta-adrenergic blockers, antidepressants, anti-malarials, and sudden withdrawal of corticosteroids, and then the psychogenic effect. Not only psoriasis, psoriasis creates stress, but stressful conditions also lead to exacerbation of the disease. Alcohol and smoking both exacerbate psoriasis. And then AIDS. Flare of psoriasis have been observed in AIDS, and such patients show good therapeutic response to cyclosporine. Now coming to the main topic of pathogenesis. The disease has been traditionally considered as an hyperproliferative disease, and various treatment modalities which were used for the treatment previously and currently, we are using a lot of treatments. Sorry, we are using a lot of treatments whose basis is to stop this hyperproliferative state. So this is what it was thought, and still it's not totally untrue. Recently, the advances in molecular techniques have given new views regarding the pathogenesis of the disease. Now there are considerable evidence to suggest that psoriasis is a T cell mediated inflammatory disease, as both CD8 positive and CD4 positive T lymphocytes accumulate in the diseased skin. Various treatment options are now becoming available, which have their effects on different steps of immune mechanism. So this is new, that is, psoriasis is a T-cell mediated inflammatory disease. Considering the importance of psoriasis, it is considered mandatory to review the recently revised pathogenesis of the disease, along with a brief description of the mechanism of action of various biological agents which are being used in the treatment. So, a few words about the molecular genetics. As a result of various genetic studies, 8 loci have been identified which are linked to the pathogenesis of psoriasis. These loci and their location and various chromosomes are given in the following table. There are 8 different genes which are called as source genes, source 1 to source 8. Have different locations. The most important of these gene is source 1. So you don't have to remember that which gene is located on which chromosome. Just source 1, which is most important, if you can remember, it is on chromosome number 6. Among all the genetic loci mentioned, source 1 is undoubtedly the major genetic determinant of psoriasis, and accounting to 30 to 50% heritability of the disease. The exact mechanism by which the source 1 interact with other genes and environment to cause psoriasis is not known. With respect to source 1, it appears that psoriasis vulgaris is genetically identical to guttate psoriasis and distinct from pustular psoriasis. This is according to the genetic study. It is found that
gutted psoriasis and psoriasis vulgaris are identical, while palmoplantar pustular psoriasis is a little different because they have different genetic composition. What are the cardinal features of a psoriatic skin? There are three cardinal features. Number one, epidermal hyperproliferation with loss of differentiation and maturation. So we say that in psoriasis, histopathologically, there is epidermal hyperplasia. And because of epidermal hyperplasia, we have a loss of granular layer and retaining of nuclei in stratum corneum. So this, the retaining of nuclei in stratum corneum is called as lack of maturation, because by maturation of epidermis we means that we have a well-formed granular layer and well-formed stratum corneum. If this is not happening, that means that there is some defect in maturation of the epidermis. The second cardinal feature which is being noticed very frequently now is the dilatation and proliferation of dermal vessels. This feature was never considered important histopathological hallmark before. But now, considering the pathogenesis of psoriasis, this is also a very important one. And the third feature is accumulation of inflammatory cells, particularly neutrophils and T lymphocytes. And you must all know that still, as far as the histopathological landmarks of psoriasis is concerned, neutrophils are considered very important diagnostically. But as I will tell you as I proceed, that according in the pathogenesis of the disease, neutrophils are not as important as the lymphocytes. So the first phenomena which we see in psoriasis is an epidermal proliferation. As the clinical appearance of psoriasis is largely caused by epidermal changes, the disease has traditionally been considered as a disorder associated with excessive keratinocyte proliferation and abnormal differentiation, repeating the same thing. It was believed that within the psoriatic lesions, the keratinocyte cell cycle time is reduced by approximately 8-fold, that is 36 hours versus 311 hours in the normal skin. This is still not totally untrue, but now there is a different view of this, of the cause of this hyperproliferative state and lack of maturation. It is now proved by several studies that increased keratinocyte proliferation in psoriasis is due to increase in proliferating cell compartments in basal and suprabasal level and not because of the shortened cell cycle time. The number of cycling cells is increased by 7-fold. I would like to explain this statement that according to the new pathogenesis of psoriasis, it is said that number of cells which are proliferating, they have increased. They have increased rather than shortening of cell cycle time. However, certain studies show that cell cycle time is also shortened, but now it is not the main pathogenesis. So you see, for example, I would like to give an example. If in a normal skin, out of 100 basal cells, 20 or 30 are proliferating, in psoriasis, this number of cells increases 7-fold. So the number of cells increases to say about 70 or 80. And as the cell cycle, as the number of cells proliferating compartment increases, different proliferating compartments would be in different phases of cell proliferation. As a result of which, you would see the lack of maturation at places. Psoriasis vulgaris is a disease of interfollicular epidermis. This is also important because psoriasis never involves the hair follicle. Several growth factors which experimentally have been shown to modulate the keratinocyte proliferation are present in the lesional skin.
In particular, this transforming growth factor alpha, which appears to be an important autocrine mediator of hyperproliferation. Well, I will be discussing many other factors subsequently. The second cardinal feature of psoriasis is the vascular chain. Vertical dermal capillary loops. Vertical dermal capillary loops in the lesional skin of psoriasis patients are dilated and elongated and twisted. Image analysis demonstrates fourfold increase in endothelium, means there is fourfold increase in number of blood vessels in psoriatic lesions. Main signals for angiogenesis are generated primarily from the keratinocyte. Or these chemokines are interleukin 8 and tumor necrosis factor alpha, thymidine phosphorylase, endothelial cell stimulating an angiogenesis factor, and most importantly, vascular endothelial growth factor. So among these two, interleukin 8, reminding you that all these chemokines are secreted from the activated keratinocyte. So among these, interleukin 8 is also important for the movement of neutrophils in the epidermis. Tumor necrosis factor has a vital role in pathogenesis of psoriasis, as you will come to know subsequently. And the third one, which is important to remember, is vascular endothelial growth factor VEGF. So all these three or four cytokines, they cause angiogenesis and hyperproliferation of blood vessels. In addition to the vascular growth, dermal capillaries contribute actively in the inflammatory process through the surface expression of molecules involved in leukocyte movement into the skin. So I will also come back to this mechanism of action soon, that how the dermal blood vessels are important in promoting this T lymphocyte movement into the epidermis, into the dermis and epidermis. So this is the reason, the role of blood vessels in the inflammatory process, that we see increase in proliferation of blood vessels in the dermis. Importantly, E-selectin is induced and intracellular adhesion molecule 1, which is called as ICAM-1, is upregulated on dermal vessels. This ICAM-1 is important as a receptor for the attachment and subsequently movement out of the activated T lymphocytes. Then the third cardinal feature. This third cardinal feature is the presence of lymphocytes in the dermis. This is now considerable evidence that T lymphocytes have an important role in pathogenesis of psoriasis. This is evident from the following facts. It's evident now that in dermis, numerous lymphocytes appear early in the lesions before the obvious epidermal changes are appearing. So this is perivascular lymphocytic infiltration. At this junction, if you send a biopsy, we would not be able to diagnose it as psoriasis. But it is the early change, that is the proliferation of blood vessels and lymphocytes surrounding these blood vessels. There is an accumulation of both CD4 positive and CD8 positive T lymphocytes and increase in dermal Langerhans cells. So all these cells are very important, so be very attentive with me now. Epidermal keratinocytes in psoriatic lesions synthesize human leukocyte antigen, which is called as HLA antigen. HLA-DR is HLA type 2 antigen. PUA therapy depletes the lymphocyte from the skin and hence bringing improvement in skin lesion. This is just mentioning the mechanism of action of PUA therapy. That is, it depletes the lymphocytes and subsequently improves the psoriasis. Another evidence of
this mechanism being important in the pathogenesis of psoriasis, that cyclosporin is major inhibitor of T cell activation. An improvement does cause support that the idea that psoriasis is fundamentally an inflammatory disease. However, cyclosporin is also an anti-proliferative drug. So it will have its effect by decreasing the cells in proliferating cycle. Finally, in laboratory experiments, psoriatic lesions were induced in normal appearing skin in a patient of psoriasis by intradermal injection of peripheral blood mononuclear cells. The basis of this phenomena is that the activated or memory T cells, which are present in the blood, can induce the psoriatic changes if these cells are injected into a non-psoriatic skin. In this experiment, neutrophils were absent from the induced lesion. So once this lesion is induced, neutrophils are not present. That means that neutrophils have a secondary role rather than a primary role in initiating the psoriasis. Now, the main cellular and molecular event in the activation of cutaneous immune system. This is now the important basis of pathogenesis of psoriasis. The appearance of mononuclear leukocytes. In the mononuclear leukocytes, you would find all kind of WBCs, which include the monocytes, and you know the macrophages are derived from monocytes and the lymphocytes. The appearance of mononuclear leukocytes in papilledermis and polymorphonuclear leukocytes, the neutrophils, in stratum corneum are defining features of psoriatic histopathology. Most current models of disease pathogenesis are focused on actions or secreted cytokines of activated leukocytes that in turn produce reactive changes in skin cells according to the pre-programmed pathway. I hope it is not difficult to understand these statements. Kahin pe bhi aap logon ko koi statement samajh na aaye to mujhe rok lena. क्योंकि ये अभी चेन ऑफ इवेंट्स डिस्कस करने हैं मैंने कि विच वुड रिजल्ट इन द हाइपर प्रोलिफरेटिव स्टेट. तो कहीं पे भी आपको चीज कोई समझ ना आए तो प्लीज स्टॉप मी एंड आस्क. न्यूट्रोफिल्स हैव लॉन्ग बीन आइडेंटिफाइड इन एक्टिव लीजंस. हाउएवर लिम्फोसाइट्स हैव कम टू बी स्टडीड इन सोरासिस. इट बिकम्स क्लियर that neutrophils are actually quite variably expressed in psoriatic lesions and are late entrant in the disease area. In contrast, T lymphocytes are highly consistent finding in psoriasis biopsy. This is being repeated again. Aur ye baat pehle bhi maine aapko kahi. Although T lymphocytes are very important in pathogenesis, but T lymphocytes are not important in the histopathological diagnosis of psoriasis. With immunohistochemical staining, T lymphocytes are found interspersed between the keratinocytes throughout the epidermis, somewhat larger quantities in dermis. So this statement is also important. That is, in psoriasis, in addition to the neutrophils which you see in spongiform pustule of Kogoch, and as the neutrophils transit through the keratinocytes, because in Monroe abscesses, the neutrophils cannot form in stratum corneum. These neutrophils, migrate through the epidermis and reach the stratum corneum. So in psoriatic lesions, histopathologically, we see neutrophils passing through the keratinocytes, passing through the epidermis. But in addition to these neutrophils, lymphocytes will also be seen in the epidermis of psoriasis and, of course, in the dermis. Significant fraction of dermal lymphocytic cells are T cells. They are not B cells, because ye sara ka sara jo phenomena hai pathogenesis of psoriasis ka, ye sara ka sara TH1 or TC1 wala phenomena hai. The jo cell mediated limb hai immunity ka.
Dermal T lymphocytes are a mixture of CD4 and CD8 cells, with CD4 positive cells predominate, and epidermal T cell are CD8 positive cells. So, एक बात तो ये है कि in psoriasis, the lymphocytes are T lymphocytes. They are not B lymphocytes. क्योंकि इधर antigen antibody reaction नहीं हो रहा. इधर जो भी हो रहा है, it is a cell mediated immune response. And secondly, जो T lymphocytes हैं, उनमें से जो epidermis है, वहाँ पे mainly CD8 positive T cells हैं, और dermis में CD4 या helper T cells ज़्यादा predominant. इसका कोई खास सिग्निफिकेंस नहीं है आइंदा पैथोजेनेसिस, बट जस्ट टू रिमेंबर दैट इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको ये याद हो कि द सेल्स मेनली आर टी लिम्फोसाइट्स. मोस्ट टी सेल्स इन स्किन लेजेंस आर मेमोरी सेल्स दैट एक्सप्रेस कुटेनियस लिम्फोसाइट एंटीजन. ये CLA एंटीजन जो होती है, ये CLA एंटीजन उन टी लिम्फोसाइट्स में जाहिर होती है विच आर बीइंग एक्टिवेटेड. एक्टिवेशन क्या होता है, आई विल टेल यू शॉर्टली. तो CLA पॉजिटिव टी सेल्स आर सीन इन सोरायटिक स्किन. ओनली 10% ऑफ सर्कुलेटिंग टी लिम्फोसाइट्स आर CLA पॉजिटिव, जबकि इन एपिडर्मस डर्मस के अंदर majority of T lymphocytes are CLA positive. Dendritic cells से मतलब आपके जहन में आ जाना चाहिए कि these are the antigen presenting cells. जो antigen presenting cells हैं, क्योंकि उनके dendrocytes होते हैं, इसलिए उनको dendritic cells कहते हैं. Antigen presenting cells दो तरह के हैं, एक तो epidermal और एक dermal. जो एपिडर्मल एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स हैं वो लैंगरहैंस सेल्स भी कहलाते हैं, और डर्मल एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स डर्मल डेंड्रोसाइट्स कहलाते हैं. द लैंगरहैंस सेल्स आर इमैच्योर डेंड्रिटिक सेल्स फाउंड इन सोरायसिस लीजंस. द डर्मल डेंड्रिटिक सेल्स आइडेंटिफाइड बाय स्ट्रॉन्ग एक्सप्रेशन ऑफ MHC2 एंड Factor XIIIA. It is likely that immature dermal dendritic cells are derived from blood monocytes, and that these cells can be further stimulated to become mature dendritic cells that have a potent immunostimulating capacity for T lymphocytes. अब important ये है कि हर किस्म की सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स इट स्टार्ट्स फ्रॉम द एंटीजन प्रेजेंटिंग, और ये आपको मैंने बताया कि इनिशियली दीज एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स आर प्रेजेंट इन इमेच्योर फॉर्म. और दूसरी बात आपको बताई कि द ओरिजिन ऑफ दीज एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स इज ऑफकोर्स द मोनो ब्लड मोनोसाइट्स मोनोसाइट mononuclear cells from the blood. And how this immature dendritic cells become mature dendritic cells? The mature dendritic cells from psoriatic lesions are able to activate T cells, whereas those from the uninvolved skin did not show this stimulatory activity. इसके मतलब ये है कि ये जो mature dendritic cells हैं, कोई वजह है कि जिसकी वजह से ये cells mature हुए हैं, क्योंकि अदरवाइज इमेच्योर डेंड्रिटिक सेल्स तो बाकी नॉर्मल स्किन में भी पड़े हैं, लेकिन वो इमेच्योर डेंड्रिटिक सेल्स आर डूइंग जस्ट नथिंग. एक्टिवेटेड और मेच्योर डेंड्रिटिक सेल्स आर नोन टू बी द मेजर प्रोड्यूसर ऑफ इंटरल्यूकिन 12 एंड इंटरल्यूकिन 13 एंड दस स्ट्रॉन्ग पोलराइजर ऑफ टी सेल रिस्पॉन्स. अब यहां पर यह 12 और 23 को जहन में रख लेना है, इसकी जरूरत हमें बार बार पड़ेगी. पहली बात तो यह है कि जो सोरायटिक लीजन्स में जो इमेच्योर डेंड्रिटिक सेल्स मेच्योर डेंड्रिटिक सेल्स में कन्वर्ट होते हैं, और जो मेच्योर डेंड्रिटिक सेल्स हैं वो सेक्रीट करते हैं इंटरल्यूकिन 12 और इंटरल्यूकिन 23.
ये दोनों इंटरल्यूकन्स आर इम्पॉर्टेंट टू रिमेम्बर. अभी भी ये सवाल रह गया है कि हाउ दिस इमेच्योर डेंड्रिटिक सेल्स कन्वर्ट इनटू अ मैच्योर डेंड्रिटिक सेल. एक और बात, दीज नंबर ऑफ डेंड्रिटिक सेल्स प्रेजेंट इन सोराटिक लीजन्स इक्वल और एक्सीड द नंबर ऑफ टी सेल्स. मतलब डेंड्रिटिक सेल्स की इंपॉर्टेंस ऑलमोस्ट इक्वल है देन द इंपॉर्टेंस ऑफ टी सेल्स इन पैथोजेनेसिस ऑफ सोरेसिस. इन पैथोजेनिक मॉडल डिस्कस बिलो वी डिस्कस हाउ दीज डेंड्रिटिक सेल्स टी सेल्स एंड देयर साइटोकिन प्रोडक्ट्स इंटरैक्ट टू प्रोड्यूस द पैथोजेनिक इन्फ्लेमेशन इन सोराटिक लीजन्स. तो अब हमने डिस्कशन करनी है डेंड्रिटिक सेल्स टी सेल और साइटोकिन्स जो प्रोड्यूस होते हैं उनकी इंटरेक्शन. ये एक बेसिक डायग्राम है जो ये बताएगी कि ये सारा प्रोसेस कैसे हो रहा है. इस डायग्राम को वन बाय वन वी विल टेक अप अगेन. सबसे पहले ये एक इमेच्योर लैंगरहैंस सेल है. जब कोई एंटीजन से ये इट विल कम अक्रॉस एन एंटीजन which can be any kind of antigen. It can be a bacterial super antigen or some unknown antigen which would potentiate the soratic lesions. After coming in contact with this antigen, this immature Langerhans cell convert into a mature Langerhans, jisko hum mature dendritic cell keh rahe hain. Aur pehle step mein to ye hua, mature ho gaya, aur mature dendritic cell will enter the blood vessels and enter the circulation. Endothelium se guzarta hua, it enters the circulation. Ye pehla step hai. In a second step, which occurs in skin draining lymph node. Agla step comes in skin draining lymph node. अब ये मैच्योर टी लिम्फोसाइट ब्लड से गुजरता हुआ जो ड्रेनिंग लिम्फ नोड है वहां पहुंच गया. अब यहां पहुंच के उसका सामना हुआ टी लिम्फोसाइट के साथ. इमैच्योर हैं ये भी. नाउ द इंटरेक्शन बिटवीन द एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स एंड द साइटोकिन्स इट रिलीजेस वुड रिजल्ट इन कन्वर्जन ऑफ दिस इमैच्योर टी सेल इंटू अ मैच्योर टी सेल और मेमोरी टी सेल. अब मैच्योर टी सेल जो होता है इट देन प्रोलिफरेट्स इनटू टू टाइप ऑफ सेल्स. एक तो टाइप वन वाले होते हैं और एक टाइप टू वाले होते हैं. आप ये बात ध्यान में रखें कि जो टाइप वन लिम्ब ऑफ इम्यूनिटी है वो प्रोड्यूस करती है सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स. टी लिम्फोसाइट्स, साइटोटॉक्सिक टी सेल्स, मैक्रोफेजेस एंड stuff like this. जबकि जो type 2 limb होती है immunity की, it produces antibodies. So all those autoimmune disorders which produces the antibodies are in this limb, जिसको हम type 2 limb कहते हैं. और इसमें जो helper cells बनते हैं उनको भी TH2 कहा जाता है. T helper cells type 2, और cytotoxic cells बनते हैं वो T साइटोटॉक्सिक टाइप 2. इस तरह जो वन टाइप 1 में टी हेल्पर टाइप 1 और साइटोटॉक्सिक टी साइटोटॉक्सिक टाइप 1. तो टाइप 1 इम्यूनिटी इज इंपॉर्टेंट इन सोरेसिस एंड मेनी अदर इंफेक्शियस डिजीज लाइक ट्यूबरक्लोसिस. जबकि जो टाइप 2 लिम्ब इज इंपॉर्टेंट इन एटॉपिक डर्मेटाइटिस एंड अदर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स. अच्छा, ये तो एक पासिंग रेफरेंस हो गया. हमारे इस एक्टिवेशन में टाइप 2 लिम्ब का कोई रोल नहीं, क्योंकि जो एक्टिवेशन है इट इज एक्टिवेटिंग द टाइप 1 टाइप ऑफ हेल्पर सेल्स TH1 एंड टाइप 1 टाइप ऑफ साइटोटॉक्सिक सेल TC1. नाउ दीज एक्टिवेटेड सेल्स एंटर्स द ब्लड वेसल्स. और वो जो मैंने ब्लड वेसल की चेंजेस बताई थी बिकॉज ऑफ ICAM, जो ब्लड वेसल में एक एंटीजन है which attach to these activated T lymphocytes that facilitates these activated T lymphocytes to pass through the endothelium and enter the dermis.
अब बाकी जो फिनोमिना है वो केराटिनोसाइट प्रोलिफरेशन का, वो इन कीमोकाइंस की वजह से है जो एक्टिवेटेड टी सेल्स वापस एपी स्किन में आके डर्मिस में आके सेक्रेट कर रहे हैं। तो स्टार्ट हुआ सोरेसिस, एक इमेच्योर लैंगरहैंस सेल का कम्युनिकेशन हुआ एक एंटीजन के साथ, उस एंटीजन ने इसको मेच्योर बनाया, मेच्योर लैंगरहैंस सेल एंटर्स इनटू द ब्लड एंड देन रीचेस द लिम्फ नोड। इन द लिम्फ नोड इस इमेच्योर सॉरी मेच्योर डेंड्रिटिक सेल ने इमेच्योर टी लिम्फोसाइट को मेच्योर कर दिया और ये मेच्योर टी लिम्फोसाइट ने दोबारा ब्लड का सफर किया और सफर करके उस एरिया पे जहाँ पे सोराइटिक का लीजन्स का स्टार्ट हुआ है वहां से वो एंडोथीलियम से बाहर निकले, एंटर्ड द डर्मस एंड डर्मस में पहुंच के उन्होंने कीमोकाइंस रिलीज की जिनकी वजह से जो प्रोलिफरेशन का प्रोसेस शुरू हुआ विच इज एक्चुअली द हॉलमार्क ऑफ स्ट्रेस। अब ऑल दीज स्टेप्स विल बी डिस्कस्ड वन बाय वन। सर एक मुझे कंफ्यूजन हो रही है, जो पीछे वाली बैक वाली स्लाइड है ना उसको एक दफा प्लीज दोबारा। इसके अंदर से जो आपने बताया ना लिम्ब एक है टाइप वन का और एक टाइप टू का, इसमें जो है ये जो साइटोटॉक्सिक टी सेल वन भी है और साइटोटॉक्सिक सेल टू भी है, ये दोनों में है। हालांकि जो साइटोटॉक्सिक सेल्स होते हैं दे आर मोस्टली उसके अंदर होते हैं जो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी वाले में, नॉट इन द ह्यूमरल इम्यूनिटी। देखो ये बात आप ध्यान में रख लो इम्यूनिटी के उसमें के जो दोनों डिफरेंट लिम्स हैं और दोनों लिम्स में जब आप जब अच्छा ये भी है कि जो टी सेल्स है ना ये अगर हम टाइप वन इम्यूनिटी को पोटेंशिएट करेंगे तो उसके डिफरेंट कीमोकाइंस हैं और टाइप टू इम्यूनिटी के डिफरेंट कीमोकाइंस। एक्टिवेटेड टी सेल बेसिकली इंटरफ्यूरॉन अल्फा, ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर गैबा, इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 2 और इंटरल्यूकिन 12 सेक्रीट करता है। ये सारे जो कीमोकाइंस हैं ये टाइप 1 लिम्ब को स्टिमुलेट करते हैं, टाइप 1 के साइटोटॉक्सिक सेल्स को भी और टाइप 1 के हेल्पर सेल्स को। ये अलग बात है कि इसमें कौन सी चीज कितनी इंपॉर्टेंट है और कितनी यूजफुल है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि जो काइमोकाइंस है वो सिर्फ हेल्पर सेल्स को करें और साइटोटॉक्सिक को ना करें, क्योंकि जो पोटेंशिएशन के जो मैकेनिज्म है वो दोनों का एक है। तो ये जरूर हो सकता है कि एक लिम्ब में CD4 ज्यादा हो और CD8 कम हो, जो कि होता है अक्सर, लेकिन जनरली दोनों स्टिमुलेट होते हैं और एक प्रोपोर्शन में दोनों की एक्टिवेशन और सेक्रीशन होती है इन रिस्पॉन्स टू दोज काइमोकाइंस। अब दूसरी तरफ अगर तो जो डिजीज है वो ऑटो इम्यून फिनोमेना की है तो उसका सारा का सारा जो सिस्टम है ना वो डिफरेंट होगा। जो मेच्योर लैंगरहैंस सेल्स हैं वो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स बनेंगे, वो एंटर होंगे लिम्फोसाइट्स लिम्फ नोड्स के अंदर, वो टी सेल को एक्टिवेट करेंगे, लेकिन इस वक्त जो मेजर हिस्टोकंपैटिबिलिटी क्लास 1 के साथ प्रेजेंट कर रहे होंगे एंड दैट वुड रिजल्ट इन सेक्रीशन ऑफ दोज कीमोकाइंस कि जो टाइप 2 लिम्ब को स्टिमुलेट करेगी। और ये कीमोकाइंस हैं इंटरल्यूकिन 4, 10 और 11। आप ये याद रखें कि जो टाइप 2 लिम्ब में सिर्फ इंटरल्यूकिन्स प्रोमिनेंटली सेक्रीट होते हैं और टाइप 1 में ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर भी होता है इंटरफ्यूरॉन गैमा भी होता है, और अगर इंटरल्यूकिन होते हैं तो वो 1 और 2 और 3 होते हैं। अच्छा अब ये बात सवाल जो आपका था वो ये था कि साइटोटॉक्सिक सेल क्यों हुआ, तो मैंने इसका जवाब पहले भी दिया और दोबारा दे रहा हूँ कि साइटोटॉक्सिक टी सेल तो हर सूरत में सेक्रीट होंगे ही होंगे, बेशक उनकी यूज उनकी यूटिलिटी उतनी नहीं होगी जितनी साइटोटॉक्सिक सेल्स की उन डिजीजेस में होती है कि जहाँ पे फेगोसाइटोसिस करना होता है। अब यहाँ पे भी सोरेसिस में कहीं पे फेगोसाइटोसिस इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन इवन देन द साइटोटॉक्सिक टी सेल्स आर बीइंग सेक्रेटेड एंड आर बीइंग प्रोड्यूस्ड और
जो एपिडर्मल लीजन्स में भी जो टी लिम्फोसाइट्स हैं वो उनमें ज्यादातर साइटोटॉक्सिक टी सेल। आपको पता है साइटोटॉक्सिक टी सेल्स बजाते खुद तो एनगल्फ नहीं कर रहे हैं ना, वो तो वो कीमोकाइंस को रिलीज कर रहे हैं जो मैक्रोफेजिस को स्टिमुलेट कर, और मैक्रोफेजिस देन एनगल्फ करता है जो एंटीजन है उनको। तो ये बात आप जहन में रखें कि वट एवर इज द फाइनल आउटकम ऑफ दिस इम्यून रिस्पॉन्स, टी एच हेल्पर और टी सी साइटोटॉक्सिक सेल्स दोनों सेक्रेट दोनों तरफ। वो अलग बात है कि कौन से डिजीज है उसमें कौन से सेल्स कौन से कीमोकाइंस रिलीज करते हैं और वो कीमोकाइंस किन सेल्स पे फर्दर एक्ट करती है टू स्टिमुलेट देम। अभी यहाँ पे हम किसी किस्म का फैगोसाइटोटिक एक्टिविटी डिस्कस नहीं कर क्योंकि होती नहीं है यहाँ पे। तो थोरैसिस का पैथोजेनिक मैकेनिज्म हाइपर प्रोलिफरेशन की इंडक्शन तक है, क्योंकि हम थोरैसिस में जो सारा पैथोजेनेसिस डिस्कस कर रहे हैं वो ये डिस्कस कर रहे हैं कि थोरैसिस में हाइपर प्रोलिफरेशन क्यों होती। तो इस वक्त जो साइटोकिन्स रिलीज हो रहे हैं टी सेल से वो सारे के सारे ये कर रहे हैं कि ये हाइपर प्रोलिफरेशन कर रहे हैं। जब कभी आप कोई ऐसी डिजीज पढ़ेंगे कि जिसमें फैगोसाइटोसिस हो रही है तो उसमें डिफरेंट साइटोकिन्स का जिक्र होगा और थोड़ा सा मैकेनिज्म डिफरेंट होगा, लेकिन एक बेसिक मैकेनिज्म यही होगा कि एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स ने एंटीजन को रिकॉग्नाइज किया इन द स्किन, कन्वर्ट इनटू अ मैच्योर सेल, फिर वो एंडोथीलियम के जरिए ब्लड में एंटर हुआ, फिर ड्रेनिंग लिम्फ नोड में गया, वहां पे मेमोरी टी सेल्स पे एक्ट किया, उनको एक्टिवेट किया, और देन डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ एंटीजन एंड टाइप ऑफ एक्टिवेटेड एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स आइदर टी एच वन इम्यूनिटी इंपॉर्टेंट हो जाएगी या टाइप टू हो जाएगी। अब टाइप वन हो जाएगी उसमें डिफरेंट कीमोकाइंस की रिलीज है, एंड टाइप टू हो जाएगी तो उसमें डिफरेंट कीमोकाइंस की, और उसको फिर अकॉर्डिंग टू दैट पर्टिकुलर डिजीज हम स्टडी कर लें। लेकिन मोटी मोटी बात ये समझने वाली है जो हर एक पे अप्लाई हो कि ये सिस्टम होगा, एंड वंस वो वाले सेल्स बन जाएंगे जो भी बनने टाइप टू या टाइप वन, वो फिर दोबारा स्किन में एंटर, और बाकी जो प्रोसेस हैं जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पेम्फिगस वल्गैरिस है, इसमें ये टी एच टू हेल्पर और साइटोटॉक्सिक सेल स्किन में एंटर होंगे, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करेंगे और एंटीबॉडीज जाके स्पेसिफिक एंटीजन साइट्स में बाइंड कर देंगी, तो वो एंड रिजल्ट इस तरह से हो जाएगा और उसकी वजह से फिर कैथोलिसिस हो जाएगा। तो वो मतलब बेसिक मैकेनिज्म इसको याद रखें हमेशा, हर किस्म की डिजीज इंफ्लेमेटरी डिजीज का ये बेसिक मैकेनिज्म। अब थोड़ा बहुत आपको कुछ इंटरल्यूकिंस तो कुछ आप कीमोकाइंस तो आपको याद हो जाने चाहिए, जिस तरह मैंने बताया कि ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर अल्फा, इंटरफेरॉन गैमा, टी इंटरल्यूकिन 1, 2 और 4, ये 1 और इंटर सॉरी 4 नहीं 1, 2 और 3 और 4, 10 और 11 जो है ना वो टाइप, ये याद हो जाए। इसके आगे के जो कीमोकाइंस हैं that will depend upon the particular disease which is being studied or discussed. ठीक है आगे चलें सर। सर इंटरल्यूकिन 23 का भी आपने लास्ट स्लाइड में जिक्र किया था कि इंटरल्यूकिन 12 एंड 23 सेक्रेटेड बाय मैच्योर, इंटरल्यूकिन 23 इज सेक्रेटेड बाय मैच्योर डेंड्रिटिक सेल, उसका जिक्र मैंने दोबारा करना है अभी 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 तो मैंने शुरू किया है काम करना, तो अभी मैंने उसका जिक्र करना है। और याद दिहानी के लिए एक दोबारा बात कहूं, हाँ बोलो सर, तो वो लिम्ब 1 से उसका होगा लिंक या फिर 2 से? सर लिम्ब 1 आप कह रहे हैं कि सोरायसिस नहीं है ना, 2 का तो कोई रोल है ही नहीं ना उसका बिल्डिंग से, क्योंकि इस पिक्चर में मेंशन नहीं है 23 का, पिक्चर में मेंशन है लेकिन आगे ये भी तो मेंशन है कि ये टॉपिक डर्मेटाइटिस का लिम्ब है, ये भी तो मेंशन हुआ है ना यहाँ पे जी सर, तो फिर लिम्ब 1 से ही वो स्ट्रेंथ हाँ, से। और ये ना सोचा करें कि ये सोरायसिस में एंटीबॉडीज बनेंगी नहीं, सब कुछ होगा लेकिन एक चीज प्रोमिनेंट होगी एक चीज कम प्रोमिनेंट होगी। ओके सर, थैंक यू सर। अच्छा जी, नाउ डिस्कसिंग द प्रोसेसेस वन बाय वन। वंस द लैंगरहैंस सेल्स इंटरनलाइज सम एंटीजन, अब वो सम एंटीजन कुछ भी हो सकती है, इट इज एंजाइमेटिकली प्रोसेस्ड
and present on the surface of antigen presenting cell in association with extracellular major histocompatibility antigen molecule for presentation to naive T cells. HLA type 2 antigen को naive T cell recognize करता है. तो सिर्फ antigen की presentation काफी नहीं है, histocompatibility antigen को भी uncover करना जरूरी है antigen presenting cells को. और ये जो process है कि जिसमें internalize किया Langerhans cell ने एक antigen को और उसको present किया surface पे with a HLA antigen, इस process को maturation ऑफ Langerhans सेल्स कहेंगे. और अब इमेच्योर से मैच्योर डेंड्रिटिक सेल्स बन गए. मैच्योर एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स इज एसोसिएटेड विद इंक्रीज सिंथेसिस ऑफ सेल सरफेस काउंटर रिसेप्टर्स इंक्लूडिंग CD40, 80, 83, 86. किसी की भी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, सिर्फ सुन लें और याद करने की जरूरत नहीं. एंड इंटरसेलुलर एडिशन मॉलिक्यूल 1. ये सारे जो रिसेप्टर्स हैं ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल के सरफेस पे अनकवर हो रहे हैं. और इन रिसेप्टर्स की इंपॉर्टेंस ये है कि ये रिसेप्टर साइट्स जो नाइव टी सेल्स हैं वो रेकग्नाइज करते हैं, और जब रेकग्नाइज करेंगे तो फिर उनकी एक्टिवेशन होती है. इससे ज्यादा इसकी इंपॉर्टेंस नहीं है. इन कोर्स ऑफ नॉर्मल क्यूटेनियस इम्यून रिएक्शंस द एंटीजन्स, फॉर एग्जाम्पल बैक्टीरियल एंटीजन्स और इट कुड बी ड्रग्स और इट कुड बी सम अदर एंटीजन, are eliminated by immune mechanism appropriate to that antigen. ये एक normal cutaneous immune response कि जिसमें एक bacterial antigen enter होती है और immune mechanism that is appropriate to that antigen, it eliminates that antigen. But what happens in psoriasis? There is persistence of immune response. In chronic plaque psoriasis, the immune response is somehow sustained in focal skin lesion. क्यों? One hypothesis is that the bacterial superantigens that initiate the process has some molecular mimicry between these bacterial proteins and keratin 17. Keratin 17 is one of the keratin that is present in the keratinocytes, which leads to cutaneous continuous maturation of Langerhans cells and generation of autoreactive T cells. So this is important. कि सोरासिस में वैसे तो बैक्टीरियल सुपर एंटीजन या कोई भी एंटीजन किसी भी टाइम पे बॉडी में दाखिल होगी तो बॉडी उसको बॉडी से एक ना एक वक्त पे एक एप्रोप्रिएट इम्यून रिस्पांस इनिशिएट करके उसको बॉडी से निकाल देगी. बट इन केस ऑफ सोरासिस देयर इज परसिस्टेंस ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स. और परसिस्टेंस ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स की मुख्तलिफ थीरीज हैं. एक थीरी ये कहती है कि उसमें जो एंटीजन एंटर होते हैं दे हैव सम मॉलिक्यूलर मिमिक्री विद द दोज एंटीजन व्हिच आर द इनहेरेंट एंटीजन ऑफ केरेटिनोसाइट. अगर तो वो मॉलिक्यूलर मिमिक्री Langerhans सेल्स रिकॉग्नाइज कर लेंगे तो दीज Langerhans सेल्स व्हेनेवर दीज इमैच्योर Langerhans सेल्स विल रीच द स्किन दे विल ऑलवेज रिकॉग्नाइज दीज केरेटिन 17 एज अ फॉरेन एंटीजन. और वो चाहे कोई फॉरेन एंटीजन अब दाखिल हो या ना हो, लेकिन हर दफा जो मोनोसाइट एंटर होगा ब्लड से स्किन में वो इस केराटिन 17 को एक फॉरेन एंटीजन रिकॉग्नाइज करेगा. एंड एज अ रिजल्ट ऑफ विच इट वुड रिजल्ट इन मैच्योरेशन एंड फर्दर इम्यून रिस्पॉन्स. नाउ द स्टेप 3. वंस द मैच्योर Langerhans सेल माइग्रेट फ्रॉम द स्किन टू ड्रेनिंग लिफ नोड्स वेयर द नाइव टी सेल्स आर कंसेंट्रेटेड. तो ये जो प्रोसेस है, द फर्स्ट प्रोसेस इज मैच्योरेशन, द सेकेंड प्रोसेस इज माइग्रेशन एंड थर्ड प्रोसेस इज नाउ द सेकेंड थर्ड प्रोसेस इज नाउ दिस माइग्रेशन ऑफ एंटीजन. इसको 1, 2, 3 को छोड़ दें, इसको मैंने जरा और डिवाइड कर दिया. तो अब ये ना जो सेकेंड प्रोसेस में दीज मैच्योर Langerhans सेल्स आर नाउ have reached the skin draining lymph node, जहां पे इन mature Langerhans cell की मुलाकात naive T cell से हो गई. अब ये जो naive T cell से ये क्या कर, the activation of T cells in conjunction with mature antigen presenting cells, ये antigen presenting cells हैं, ये immature T cells.
is a multi-step process. The sequence of activation events can be termed as primary stimulation, co-stimulation, and mitotic stimulation. All these steps are occurring in the lymph nodes. अब ये मैं primary, co, and mitotic को discuss करूँगा क्योंकि यही main pathogenesis का mechanism है in case of psoriasis. ये किस तरीके से antigen presenting cells, immature T cells या naive T cells को mature T cells में convert कर. तो primary stimulation क्या? The initial event is recognition of antigen bound to the either MHC1 or MHC2 antigen on APCs. अब जो MHC ये वाला जो है ना ये antigen presenting cell. आप इधर से शुरू करें. Antigen presenting cell में major histocompatibility antigen 1 भी है और major histocompatibility antigen 2 भी है. ये एक इम्यूनोलॉजी का एक बेसिस है कि टी सेल्स की वो वाले टी सेल्स जो CD8 पॉजिटिव टी सेल्स हैं वो सेल्स मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी बेशक इमेच्योर है वो मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी एंटीजन 1 को रिकॉग्नाइज करेंगे और जो टी सेल्स विच आर टी हेल्पर टी सेल्स वो मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी एंटीजन 2 को रिकॉग्नाइज करेंगे. अब ये मैं आपको एक और बात यहाँ पे समझाऊं कि ये जो मेमोरी टी सेल हैं उसके अंदर ये दोनों एंटीजन्स मौजूद हैं लेकिन बाद में जो ये सेक्रीट करता है मेमोरी टी सेल CD4 सेल या CD8 सेल उनके अंदर फिर एक एंटीजन ही मौजूद होगा. तो मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी एंटीजन ने सॉरी एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल ने अपने मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी एंटीजन अनकवर किए और वो अनकवर किए हुए एंटीजन ये उन टीडी उन टी सेल रिसेप्टर साइट्स पे कंबाइन हो गए कि जहां के लिए वो बने थे. मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी एंटीजन 1 बाइंड्स टू CD8 साइट और 2 बाइंड्स टू CD4 साइट. Addition between the T cells and antigen presenting cell is maintained by addition between. अब ये जो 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 addition हो रहा है इसको मजीद enforce करने के लिए क्योंकि इस addition ने ही बाकी mechanisms create करने इसको मजीद enforce करने के लिए ये leukocyte function antigen जो T lymphocytes पे है इसने recognize किया ICAM1 जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स पे है इनका मकसद इन दो रिसेप्टर्स का मकसद सिर्फ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल और टी सेल को एक दूसरे के साथ करीब करना है. तो इसकी इससे ज्यादा अहमियत नहीं है कि ये अभी जितने भी ये मैंने आपको रिसेप्टर्स बताए इन रिसेप्टर्स की इंपॉर्टेंस यहां तक है कि इन रिसेप्टर्स की एक दूसरे के साथ अटैचमेंट की वजह से ये प्रोसेस शुरू होता है. तो जहरे जब आप एक दूसरे के साथ कनेक्ट होंगे तब मजीद प्रोसेसेस शुरू होंगे. तो कनेक्ट करने के लिए मैंने आपको बताया कि एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल के जो मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी एंटीजन 1 है वो CD8 साइट पे लग गए और एंटीजन प्रेजेंटिंग MHC मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी एंटीजन 2 जो है वो CD4 की साइट पे. और इसको मजीद एनफोर्स करने के लिए लिम्फोसाइट फंक्शन एंटीजन ने इंट्रासेलुलर एडिशन मॉलिक्यूल 1 जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल का हिस्सा है उसको कंबाइन कर लिया तो इससे मजीद ये एडिशन स्ट्रॉन्ग हो. अभी यहां तक हमने एडिशन को डिस्कस एसेसरी को स्टिमुलेशन. दिस इज अचीव बाय इंटरेक्शन बिटवीन CD28 on T cells and CD80 and 86 on antigen presenting cells. ये आपको पहले भी बताया था कि ये antigens uncover होते हैं antigen presenting cells के अंदर और इनकी अहमियत again इन receptors को recognize करने में addition होने में. लेकिन ये जो interaction है CD80, 86 on antigen presenting cell and 28 and CTL4 CTLA4
इसकी इंटरेक्शन विच रिजल्ट इन प्रोडक्शन ऑफ टू साइटोकाइन्स, एक इंटरल्यूकिन 12 जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल सेक्रीट कर रहे हैं। आपको दो साइटोकाइन्स को याद करने को कहा था जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल सेक्रीट कर रहे हैं, एक इंटरल्यूकिन 12 और एक इंटरल्यूकिन 23। दूसरा जो यहां से इंटरल्यूकिन रिलीज हो रहा है वो एक्टिवेटेड टी लिम्फोसाइट से हो रहा है और ये है इंटरल्यूकिन 2। तो ये जो इंटरेक्शन थी ये को स्टिमुलेशन थी। पहली स्टिमुलेशन जो थी, जो प्राइमरी स्टिमुलेशन वो ये थी, ये आपस में ये जो रिसेप्टर साइट थी ये अनकवर हुई और अटैच हो गई। जो को स्टिमुलेशन या जो सेकेंड एसेसरी स्टिमुलेशन है वो CD80/86, CD20 और CTLA4 इसकी इंटरेक्शन है, लेकिन इस स्टिमुलेशन ने स्टिमुलेट किया लैंगरहैंस सेल्स को टू सेक्रीट इंटरल्यूकिन 12 और उन्हीं टी सेल्स को स्टिमुलेट किया टू सेक्रीट इंटरल्यूकिन 2। अब यहां पे दो रिसेप्टर्स लगे हुए हैं, इंटरल्यूकिन 12 का रिसेप्टर और इंटरल्यूकिन 2 का रिसेप्टर ऑन दिस टी लिम्फोसाइट। ये रिसेप्टर उस वक्त अनकवर होंगे जब ये टी सेल एक्टिवेट होगा और इसकी एक्टिवेशन में इंटरल्यूकिन 12 जो यहां से सेक्रीट हो रहा है वो भी इन्वॉल्व्ड है और जो ऑटोक्राइन या खुद से जो सेक्रीट कर रहा है इंटरल्यूकिन 2 और दोबारा निकल के दोबारा इन रिसेप्टर पे लग रहा है ये भी इन्वॉल्व। अब क्या हुआ जनाब, सिग्नल डिलीवर्ड टू टी सेल्स from cytokines interleukin 2 made by the activated T cells themselves and interleukin 12 made by mature Langerhans cells regulate the mitotic activation and differentiation of T cells into type 1 effector cells. ये जो phenomena था co-stimulation का, उसने इन T cells को, mature T cells को, इमेच्योर टी सेल्स को मेच्योर टी सेल्स में कन्वर्ट कर दिया और मेच्योर टी सेल्स की कन्वर्जन के लिए इंटरल्यूकिन 12 सेक्रीट हुआ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल से और इंटरल्यूकिन 2 सेक्रीट हुआ उन ही टी सेल से और ये निकल के उन रिसेप्टर साइट्स पे अटैच हुआ जो मेच्योर टी सेल्स ने अनकवर की और मेच्योरिटी हुई बिकॉज ऑफ स्पेसिफिक कॉम्बिनेशन साइट्स बिटवीन this antigen presenting cell and the naive T cell. So ye sara jo process hai interleukin 12 ki secretion ka aur interleukin 2 ki secretion ka, iski wajah wo attachment process tha aur ye waise pehle secrete na hote agar ye attachment process shuru na hota. Ab jab ek dafa inki secretion shuru ho gayi to ye secretion ab chalti rahegi aur wo secretion एक तरह का माइटोटिक स्टिमुलेशन होगा उन टी सेल्स को, मेमोरी टी सेल्स को, टू प्रोलिफरेट टुवर्ड्स द इफेक्टर टाइप 1 इफेक्टर सेल्स। अब टाइप 1 TH1 भी बनेंगे और TH-TC1 भी बनेंगे। आफ्टर एक्टिवेशन टी सेल्स क्लोनली प्रोलिफरेट एंड डिफरेंशिएट इनटू आइदर TH1-CD4 सेल्स और TC1 और CD8 affected T cells. मैंने आपको ये बात पहले बताई कि initial जो T cells थे वो naive T cells, वो ना तो CD4 positive थे ना वो CD8 positive, लेकिन उनके अंदर sites मौजूद जरूर। जब वो activate हो गए तो उन activated cells की proliferation से दो different limbs बनने शुरू हुए, दोनों जो हैं type 1 effector limbs, जिसमें TH helper cells भी बन रहे हैं और TC1 साइटोटॉक्सिक सेल्स भी बन। अब जो टी हेल्पर सेल्स के अंदर CD4 और CD3 होगा और सी साइटोटॉक्सिक में CD8 और CD3 इज बाय द वे पैन टी सेल मार्कर, वो हर टी लिम्फो सेल में, टी लिम्फोसाइट में मौजूद है। सेकंड पाथवे ऑफ टी मैच्योरेशन जनरेट TH2 एंड TC2 सेल्स व्हिच इंक्लूड्स और इनकी इंटरल्यूकिन भी डिफरेंट है, लेकिन इट इज नॉट आर कंसर्न, हम उसको डिस्कस नहीं कर रहे। एक और बात, हाई कंसेंट्रेशन ऑफ टाइप 2 साइटोकाइंस
टाइप टू साइटोकाइंस मतलब इंटरल्यूकिन 4, इंटरल्यूकिन 10 और 11 suppress the activation of type 1 effector T cells while increasing the immunoglobulin production of B cells. ये होता है कि जब एक लिम ज्यादा बनना शुरू होता है दूसरा सप्रेस हो जाता है. तो टाइप 2 लिम बन ही नहीं रहा, इंटरल्यूकिंस ये वाले रिलीज ही नहीं हो रहे कि जो टाइप 2 लिम को पोटेंशिएट करें, इसलिए इम्यूनोग्लोबुलिन सोरेसिस में सेक्रीट नहीं होता. इस तरह कोई सोरेसिस का सीरोलॉजिकल टेस्ट नहीं है जो एंटीबॉडीज को डिटेक्ट करे. फाइनली T cells also differentiate into natural killer cells, which are the cells that can react to some non-protein antigen. इनका इसका रोल कोई सोरेसिस में बहुत ज्यादा है नहीं. सोरेसिस is considered as type 1 disease, characterized by secretion of type 1 cytokines and predominance of T cytotoxic 1 CD8 positive T cells in epidermis and TH1CDA4 positive T cells in the dermis. ये बात हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, दोबारा लिख दिया, रेपिटेशन हो गई याद यानी के. और बोथ CD4 एंड CD8 T cells produce type 1 cytokine. अब वो वाली प्रोसेस की जिसमें मैच्योर T lymphocytes ने inflamed skin के अंदर एंटर. During maturation, T cell express new surface protein that enable them to exit from the blood vessel and migrate into the inflamed skin. अब maturation of T cells का एक ये हिस्सा भी था कि उस maturation में T cells एक ऐसा protein, surface protein uncover करेगा कि जिस protein की वजह से वो mature T cell माइग्रेट कर जाएगा एंडोथीलियम से बाहर. और द मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रैफिकिंग प्रोटीन ऑन दीज टी सेल्स इज क्यूटेनियस लिम्फोसाइट एसोसिएटेड एंटीजन और CLA एंटीजन. इसका जिक्र मैंने इनिशियली स्टार्ट में भी किया कि जो टी लिम्फोसाइट्स थोरैसिस की स्किन में होते हैं उनमें CLA पॉजिटिव पॉपुलेशन 90% होती, जबकि नॉन इन्फ्लेम्ड स्किन में ये पॉपुलेशन सिर्फ 10% हो. आफ्टर टीथरिंग विद दिस, ये दिखाया है यहां पे इन्होंने ये क्यूटेनियस लिम्फोसाइट एंटीजन को दिखाया है अटैच टू दीज टी सेल्स. और यहां पे जो ब्लड वेसल के अंदर जिस जगह पे ये अटैचमेंट हुई है वो ICAM-1 है. और इन दोनों की अटैचमेंट का रिजल्ट ये हो रहा है कि एंडोथीलियम is become leaky to these mature T lymphocytes. अब ये mature T lymphocyte TH1 भी आ रहे हैं और TC1 भी आ रहे हैं dermis में. अब वो process के जिसकी वजह से सब कुछ हुआ, T cell mediated inflammation in skin lesion. As the T helper 1 and C-type cytotoxic 1 T-cell enter the dermis from cutaneous vasculature, they release high level of interferon gamma and tumor necrotic factor alpha. अब ये दो जो chemokines हैं, ध्यान में रख लें, ये chemokine effect जो T1 limb है immunity का, उसके chemokine. जब भी ये इनका नाम सुने आपके जहन में ये आ जाना चाहिए कि ये कीमोकाइंस ये टाइप 1 इम्यूनिटी के कीमोकाइंस हैं और ये वो कीमोकाइंस हैं जो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी करते हैं. तो ये जो टी एक्टिवेटेड टी लिम्फोसाइट्स हैं, इन्होंने बोथ हेल्पर बी और साइटोटॉक्सिक बी, इन्होंने डर्मस में पहुंच के इंटरफेरॉन गामा ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर अल्फा की सेक्रीशन. दी साइटोकिन्स इंड्यूस MHC2 proteins on epidermal keratinocytes. अब epidermal 2 जो major histocompatibility type 2 जो proteins थे, ये uncover हुए थे antigen presenting cells के से पहले भी, लेकिन chemokines ने उनको दोबारा uncover.
Detection of this HLA-DR major histocompatibility 2 molecule on epidermal keratinocyte in psoriatic plaque is a proof that T cell products contribute to the pathogenic change in the keratinocytes. अब इससे क्या हुआ? Intraepidermal T cells trigger the keratinocyte hyperproliferation. और ये जो proliferation हो रही है, ये इन्हीं दो chemokines की वजह से हो रही है और इसके अलावा some other inflammatory cytokines like 1 and 6 are also secreted in response to these two secretions. Tumor necrotic factor interferon and tumor interferon gamma. ये interleukin 1 और 6 भी secrete हो रहे हैं, वो भी keratinocyte mitogen है. तो अब आपको ये समझना आसान हो गया कि ये memory T activated T cells का ये सारे process का क्या फायदा. Inactivated T cells ने initially interferon gamma और tumor necrotic factor alpha secrete किया. Interferon gamma और tumor necrotic factor alpha ने major histocompatibility proteins को uncover किया keratinocyte से. इसके uncover होने से keratinocyte की proliferation stimulate इस तरह से हुई कि वो interleukins जो ये भी और जो subsequent interleukins हैं वो उन sites पे attach होके उन्होंने keratinocytes की proliferation को शुरू किया. अब इसके साथ इस arena में interleukin 1 और interleukin 6 की भी entry है. ये भी याद रखें कि interleukin 6 और 1 भी type 1 limb के ही interleukin. और ये सारे interleukins finally keratinocyte की proliferation का. और हमने ये सारी pathogenesis इसलिए discuss की है कि हम वो वजह मालूम करें कि जिसकी वजह से keratinocytes proliferate हो रहे हैं. अब अगेन वो प्रोसेस एक दफा दोबारा मैंने लगा दी, वही मैच्योरेशन, एंट्री इनटू द एंडोथेलियम, रीचिंग द ट्रेनिंग लिम्फ नोड्स, कम्युनिकेशन बिटवीन द एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स विद इमैच्योर टी सेल्स थ्रू दीज रिसेप्टर्स. ये कम्युनिकेशन ने क्या किया, इंटरल्यूकिन 12 सेक्रेट किया फ्रॉम एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल and interleukin 2 secrete kiya from these T cells. Ye dono cytokines jaake un receptors pe lage jo T cells mein already uncover ho chuke the is interaction ki wajah se. Interleukin 12 receptors aur interleukin 2 receptor. Aur in receptors ke upar jab ye chemokines lage inhone ye kiya ke in memory T cell ko mitosis ke andar enter kar. Ab as a result of this ये सेल साइटोटॉक्सिक TH1 सेल्स में भी कन्वर्ट हुए और हेल्पर TH1 सेल्स में भी कन्वर्ट हुए. अब ये दोनों साइटोटॉक्सिक सेल्स ने एक और काम किया मैच्योरेशन के साथ कि उसने कॉमन ल्यूकोसाइट एंटीजन भी अनकवर कर. अब कैरिंग दिस TLA एंटीजन ये लिम्फोसाइट पहुंचे स्किन के ब्लड वेसल्स में और इन ब्लड वेसल्स के एंटीजन्स के ICAM-1 से अटैच होके TLA-1 की अटैचमेंट होके ये लीक कर गए इन द डर्मिस. अब डर्मिस में लीक करके इन्होंने दो प्राइमरी साइटोकिन सेक्रेट किए, ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर अल्फा और इंटरफेरॉन के, और दो सेकेंडरी केमोकाइंस रिलीज किए इंटरल्यूकिन-1 और इंटरल्यूकिन-6. और इन सब साइटोकिन्स ने फाइनली जाके keratinocyte proliferation पर. लेकिन अभी कहानी खत्म नहीं हुई, अभी कहानी में दो cytokines की एंट्री मजीद रहती है क्योंकि अभी नए biologicals जो हैं उसमें interleukin 17 का अच्छा खासा रोल आ रहा है. अब interleukin 17 कहाँ से पैदा हो गया और interleukin 23 का तो आपको पता ही था, interleukin 23 is secreted by the antigen presenting. लेकिन इस जगह इंटरल्यूकिन 17 की एक एंट्री हुई. रिसेंटली अ न्यू पॉपुलेशन ऑफ इंटरल्यूकिन 17 प्रोड्यूस्ड बाय CD4 पॉजिटिव TH सेल्स नेम्ड एज TH17. अब ये एक नई पॉपुलेशन ऑफ T हेल्पर सेल्स है जो अभी डिस्कवर हो रही है, हो गई है.
ये TH1 नहीं है, ये TH17 हेल्पर सेल्स. These TH17 helper cells are identified and shown to be involved in models of inflammatory and autoimmune diseases. Interleukin 23 function as a key cytokine for the maintenance and development of this human TH12 cells. जिस तरह से interleukin 12 important था, इंटरल्यूकिन 12 इंपॉर्टेंट था TH1 हेल्पर सेल्स की प्रोलिफरेशन में, इसी तरीके से इंटरल्यूकिन 23 इंपॉर्टेंट है TH17 हेल्पर सेल्स की प्रोलिफरेशन. और दिस इज ऑल वेरी न्यू. देयर इज अ ग्रोइंग एविडेंस टू सजेस्ट दैट TH17 सेल्स एंड देयर रिलेटेड साइटोकिन्स. अब ये साइटोकिन जो अब आ रहे हैं, ये वो साइटोकिन्स हैं जो TH17 एक्टिवेटेड सेल्स, टी सेल्स सेक्रीट करते हैं. और ये साइटोकिन्स हैं इंटरल्यूकिन 17A, इंटरल्यूकिन 17F, इंटरल्यूकिन 22, इंटरल्यूकिन 21, इंटरल्यूकिन 26. ये साइटोकिन्स भी इंपॉर्टेंट हैं इन केराटिनोसाइट प्रोलिफरेशन. अब ये बेसिक मैकेनिज्म है TH17 सेल्स की प्रोडक्शन का. तरीका वही था जो हमने पहले किया. अब इस पिक्चर को एक दफा जहन में रखते हुए ये सोचें कि यहां से इंटरल्यूकिन 23 सेक्रेट हो और ये जो टी सेल्स हैं ये इंटरल्यूकिन 23 की वजह से TH1 नहीं बन रहे, ये एक और लिम बन रहा है TH17 का. और TH17 वाले सेल्स भी एक्टिवेटेड सेल्स इसी तरीके से केराटिनोसाइट एंडोथीलियम के जरिए डर्मस में एंटर हो रहे हैं. और TH17 के जो TH17 सेल्स हैं वो डिफरेंट किस्म के कीमोकाइंस रिलीज कर रहे हैं और वो कीमोकाइंस इंटरफेरॉन गैमा, ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर अल्फा, इंटरल्यूकिन 1 और 6 नहीं है, वो है इंटरल्यूकिन 17A, इंटरल्यूकिन 17F, इंटरल्यूकिन 21, 22 एंड 26. इन सोरायटिक स्किन लेजन्स आल्सो कंटेन इंटरल्यूकिन 23 प्रोड्यूस्ड मेनली बाय एक्टिवेटेड मैक्रोफेजेस. इंटरडर्मल इंजेक्शन ऑफ इंटरल्यूकिन 23 एंड 21 इन माइस कैन स्टिमुलेट केराटिनोसाइट प्रोलिफरेशन. Further studies demonstrate that interleukin 22, 17A as well as CC6 are required for interleukin 23 induced psoriatic skin lesion inflammation. In short, humne ek aur limb of immunity ko discover kiya in psoriasis. Aur ye limb tha interleukin 17 positive T cells. Aur iski induction thi interleukin 23 se जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स सेक्रीट कर रहे थे. बाकी मैंने आपको बताया कि जब उससे TH17 सेल्स डर्मस में आए तो उन्होंने डिफरेंट कीमोकाइंस रिलीज की और उन कीमोकाइंस में से कुछ कीमोकाइंस ने इंटरल्यूकिन 23 की स्टिमुलेशन को स्टिमुलेट किया इन एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स. तो एक तरह से इन कीमोकाइंस ने एक तरह का साइकिल क्रिएट कर दिया कि वो कीमोकाइंस एंडोथीलियल केराटिनोसाइट प्रोलिफरेशन भी कर रही हैं और साथ इंटरल्यूकिन 23 की सेक्रेशन भी कर रही हैं एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स में. एज अ रिजल्ट ऑफ विच एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स फिर लिम्फोसाइट लिम्फ नोड्स में जा रहे हैं और वहां पे मजीद TH17 लिम्फोसाइट्स भी एक्टिवेट कर रहे हैं. तो एक तरह का विशेष साइकिल क्रिएट हुआ हुआ है और इन्फ्लेमेशन क्रिएट हुई है. It has been reported that interleukin 17A can upregulate keratinocyte 17 expression on keratinocyte, which is regarded as a hallmark of psoriasis. Collectively, these studies indicate the important role of interleukin 23 and T helper 17 axis in psoriasis development, which challenges the definition of psoriasis to be TH1 mediated disease. मतलब चैलेंज नहीं कर रहे, मतलब ये बता रहे हैं कि TH1 के अलावा
एक और टाइप के टी सेल्स भी आ गए हैं जो TH17 है। और अब जब आप बायोलॉजिक्स डिस्कस करेंगे जो इंटरल्यूकिन 23 और इंटरल्यूकिन 17 के खिलाफ है, तो आपको पता चलेगा कि उनकी कितनी इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है थोरैसिस की प्रोलिफरेशन को कम करने में। जैसे ऐसे लगता है कि शायद ये वाला लिम्ब TH1 लिम्ब से ज्यादा स्ट्रांग है इन पैथोजेनेसिस ऑफ थोरैसिस। तो TH1 एंड TH17 सेल्स आर नोन एज डिस्टिंक्ट पोलराइज्ड TH सेल टाइप। पोलराइजेशन का मतलब ये होता है कि टू डिफरेंट पॉपुलेशन एक जगह पे इकट्ठी हो। तो यहाँ पे TH1 और TH17 की पोलराइजेशन हो रही है इन द डर्मिस, बट दे ऑफन को लोकलाइज इन पैथोलॉजिकल एनवायरमेंट एज बोथ TH1 एंड TH17 सेल्स आर इंक्रीज इन सोराटिक लिजन्स एंड इन द पेरिफेरल ब्लड। तो ये वो वाला लिम्ब है इंटरल्यूकिन 12 वाला लिम्ब एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल से जो TH1 और TH1 सेल्स को प्रोलिफरेट कर रहा है, और ये इंटरल्यूकिन 23 वाला लिम्ब है एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल से जो TH17 वाले सेल्स को प्रोलिफरेट कर रहा है, और यहाँ से इंटरल्यूकिन 17A बन रहा है जो केराटिनोसाइट प्रोलिफरेशन कर। तो अब आपको इस डिस्कशन के एंड पे ये मालूम हुआ कि एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स दोनों लिम्स को चला रहे हैं, वो TH1 सेल्स को भी स्टिमुलेट कर रहे हैं और TH17 सेल्स को भी स्टिमुलेट कर रहे हैं बाय आइदर सेक्रीटिंग इंटरल्यूकिन 12 और सेक्रीटिंग इंटरल्यूकिन 23। Krajicek found that interferon gamma is potent promoter of interleukin 17 positive T cell induction and function. यहाँ पे ये जो discovery है ये बताती है कि दोनों type of T cells एक दूसरे के साथ mutually activating भी हैं. In addition, intradermal injection of interferon gamma into non-lesional skin of psoriatic patient could induce significant infiltration of T cells, inflammatory or mature dendritic cells, as well as production of chemokines and cytokines, including interleukin 23. यानि के interferon gamma दोनों limbs को stimulate कर रहा है, TH1 को भी और TH17 को भी। मतलब ये कि अगरचे ये दो different limbs हैं, लेकिन इनका आपस में भी intercommunication चल रहा है। Recently, another distinct population of TH cells which preferentially express CCR, chemokine receptor 10, chemokine receptor 6, and chemokine receptor 4, and produce only interleukin 22 but not interleukin 17 or interferon gamma have been characterized and called as interleukin 22, and these cells kalate hain TH22. अब ये बिल्कुल एक नई डेवलपमेंट है, और ये डेवलपमेंट के रिजल्ट में नई बायोलॉजिक्स आने वाली हैं इंटरल्यूकिन 22 की, लेकिन अभी इसको सिर्फ स्टिमुलेट करने का मकसद है, हम इसको अभी मजीद डिस्कस नहीं कर रहे। इंटरल्यूकिन 22 फ्यूचर है, और ये एक नई डिस्टिंक्ट पॉपुलेशन ऑफ टी हेल्पर सेल है कि पहले हमने 1 डिस्कस की जो एज ओल्ड है, फिर 17 डिस्कस की, और अब 22 पे भी आ गए। Res et al. Demonstrate that there were more interleukin 22 producing CD8 T cells along with TC17 cells. अब ये मतलब रीस साहब ने मजीद ये डिटेक्शन निकाली कि TH17 सेल्स TC17 सेल्स को प्रीडोमिनेट कर रहे थे, लेकिन TC22 सेल्स TH22 को प्रीडोमिनेट कर रहे हैं। जो टी सेल 22 इंटर जो टी सेल 22 है उसमें साइटोटॉक्सिक सेल प्रोमिनेंट है कंपेयर टू हेल्पर सेल्स। लेकिन ये सारी की सारी चीजें बहुत आगे की रिसर्च की हैं, इसको इम्पोर्टेंस नहीं। इम्पोर्टेंस आपने जो चीज याद रखनी है वो दो लिम्स जो अभी तक वेल नोन है, TH1 द ओल्ड लिम्ब एंड TH17 द न्यू लिम्ब, और अभी जो वेरी एडवांस है वो TH22 का लिम है। इसके ऊपर मजीद साइटोकिन्स का डिस्कवरी होगी और आइंदा
इसके अकॉर्डिंगली मजीद बायोलॉजिक्स आएंगे. Therefore, psoriasis cannot be simply defined as one set of T helper cell mediated disease. Instead, all pathogenic TH cells, TH1, TH17, TH22 is implicated in disease development by creating a chronic inflammatory environment for maintenance of psoriatic plaque. Now, एक और मैकेनिज्म ऑफ केराटिनोसाइट प्रोलिफरेशन, ये वो मैकेनिज्म है कि जिसका इस इम्यूनोलॉजी इम्यूनिटी वाले लिंक से ताल्लुक नहीं, और वो ये मैकेनिज्म कहता है कि डिस्ट्रप्शन ऑफ डेस्मोसोम्स एंड बेसमेंट मेम्ब्रेन अकर्स बाय माइग्रेटिंग लिम्फोसाइट्स. लिम्फोसाइट्स तो माइग्रेट कर रहे हैं, एपिडर्मस में एंटर हो रहे हैं, इस सारे फिनोमेना को जो अभी हमने डिस्कस किया, लेकिन ये जो एंट्री दे रहे हैं, अब जाहिर है स्पॉन्जियोसिस तो होता नहीं है सोरासिस में, तो ये फोर्सफुल एंट्री दे रहे हैं. इस फोर्सफुल एंट्री की वजह से डेस्मोसोम्स रप्चर हो रहे हैं, और डेस्मोसोम्स की रप्चर की जो इंजरी है वो एक तरह का माइटोजेनिक स्टिमुलेशन बन जाती है टू केराटिनोसाइट्स टू प्रोलिफरेट. ये वाली जो केराटिनोसाइट प्रोलिफरेशन है ये प्योर इंजरी रिलेटेड है, इसका किसी भी साइटोकिन से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं. तो लिम्फोसाइट्स की जो एंट्री हो रही है एपिडर्मस में वो एक डेस्मोसोम्स को इंजर करके केराटिनोसाइट्स की प्रोलिफरेशन स्टिमुलेट कर रही है, एक तरह का फिजिकल स्टिमुलेशन हो रहा है केराटिनोसाइट की प्रोलिफरेशन में. अब आखिर में न्यूट्रोफिल केमोटैक्सिस को भी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि अभी हमने इतना कुछ डिस्कस किया है रिगार्डिंग टी लिम्फोसाइट्स और न्यूट्रोफिल्स को डिस्कस ही नहीं किया, जबकि डायग्नोसिस में न्यूट्रोफिल्स की सबसे इंपॉर्टेंट अहमियत है. Inflammatory cytokines from activated T cells trigger the differentiated keratinocyte to synthesize and release interleukin-8. Interleukin-8 is released by keratinocytes, not by T lymphocytes or by activated keratinocytes. जब ये सब कुछ हो जाएगा, जब T activated T cells dermis में पहुंच जाएंगे, जब वो अपने cytokines release कर लेंगे, जब वो keratinocyte की proliferation शुरू करेंगे, उस वक्त keratinocytes interleukin 8 secrete करेगा, और interleukin 8 is the main chemo attractant for neutrophils. फिर neutrophils दाखिल होंगे blood vessel से in epidermis and they will reach the parakeratotic stratum cornea. तो इतनी late entry है neutrophils, मतलब pathogenesis में neutrophils का कोई role नहीं, लेकिन डायग्नोसिस में न्यूट्रोफिल्स का मेजर रोल है. नाउ जो बायोलॉजिकल थेरेपीज के लिए हम बहुत ज्यादा लेट हो गए हैं, और हम इस 10:28 डेढ़ घंटे का लेक्चर हो चुका है, एंड आई थिंक हम बायोलॉजिकल थेरेपीज कल पे पोस्टपोन कर देते हैं, कल इसी टाइम पे सिर्फ बायोलॉजिक्स को डिस्कस करते हैं. तो अभी तक चूंकि एक बहुत डिफिकल्ट टॉपिक मैंने किया, तो कोशिश की कि I try to make it simple. जो सवाल है वो पूछ लीजिए, जो समझ नहीं आएगा. अब समझ आ गई? Yes sir. अब तो नहीं, अब सोरासिस का पैथोजेनेसिस डराएगा तो नहीं? नो सर, एग्जाम में इस तरह की डिटेल में पूछेंगे. देखो मेरी बात सुनो, मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी एग्जामिनर को इतनी डिटेल में पैथोजेनेसिस याद रहेगा, शायद आज से 6 महीने बाद मुझे भी याद ना रहे. लेकिन ये पैथोजेनेसिस इसलिए इम्पोर्टेंट है कि हम अब जो डिस्कशन करते हैं वो बायोलॉजिक्स की करते हैं, हम बात जो सोरासिस में करते हैं, अब मीथोट्रेक्सेट, साइक्लोस्पोरिन, ये बातें पुरानी हो गई. एग्जाम में आपसे डिस्कशन बायोलॉजिक्स पे होगी और काफी होगी, तो इसलिए आपको जब तक आपको ये पैथोजेनेसिस का मालूम नहीं है, आप बायोलॉजिक्स के बारे में नहीं समझ सकते कि ये बायोलॉजिक्स का क्या रोल है सोरासिस में और हाउ इट इज अफेक्टिंग द सोरासिस. अब आपकी एक बात नोट करें कि मैंने एंड पे आपको कहा कि यहाँ पे तो 3 डिफरेंट लिम हैं टी हेल्पर सेल्स के. 1 भी है जिसके अंदर अलग साइटोकिन्स, इंटरल्यूकिन अल्फा,
ह्यूमन एक्नोटिक फैक्टर अल्फा, इंटरफेरॉन गैमा और इंटरल्यूकिन 1 और 6। H17 लिम है जिसके अंदर अलग साइटोकाइंस हैं, इंटरल्यूकिन 17, 22 के अलग साइटोकाइंस हैं, तो हर एक के अपने अपने साइटोकाइंस। तो कोई भी एक बायोलॉजिक थोरैसिस को कंप्लीटली ठीक नहीं कर सकता। ये डिपेंड करता है कि बाज दफा एक बायोलॉजिक ने काम करना है, बाज दफा दूसरे ने करना है। दैट ऑल डिपेंड्स कि उस पर्टिकुलर केस में कौन सा वाला लिम ज्यादा प्रोमिनेंट। ये नहीं हो सकता कि इंटरफेरॉन ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर अल्फा दें और सोरेसिस की सारी चीजें ठीक हो जाए, क्योंकि जो TH17 या TH22 का लिम है उसके ऊपर इंटर ट्यूमर नेक्रोटिक अल्फा का कोई रोल नहीं है। तो अगर तो सोरेसिस इन दोनों लिम से हो रहा है उस पर्टिकुलर पेशेंट में, तो कोई इफेक्ट नहीं होगा उन दवाइयों का जो ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर अल्फा पे एक्ट करती है। इस तरह से सिक्यूलिकिनीमैब जो हम आजकल कॉसेंटिक्स बहुत कॉमनली दे रहे हैं, इंटरल्यूकिन 17 वाली, अगर तो सोरेसिस उस पेशेंट में, सोरेसिस में मेन कीमोकाइंस इंटरल्यूकिन 22 है, तो वो बिल्कुल काम नहीं करेगी या बहुत कम काम करेगी। तो इसलिए बायोलॉजिक्स में चूंकि सिलेक्टिव हो गए हैं हम, इसलिए उसके एक्शन भी सिलेक्टिव हो गए। ठीक है जी, थैंक यू सर। सर एक क्वेश्चन था मेरा। सर तो ये हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे कि हमें इस पेशेंट में हम कौन सा बायोलॉजिक यूज करें? देखो बायोलॉजिक्स बेसिकली नीड टू नीड, पेशेंट अफोर्डेबिलिटी, अवेलेबिलिटी, सेफ्टी, साइड इफेक्ट प्रोफाइल पे डिपेंड करता है। ये ट्रायल एंड एरर है कि कौन सा बायोलॉजिक किस सोरेसिस में ज्यादा अच्छा काम करे, किस में कम अच्छा काम करे। फिलहाल कोसेंटिक्स की यूज चल रही है पाकिस्तान, और मेरी और बहुत सारे लोगों की ऑब्जर्वेशन है कि इट इज एक्टिंग वेरी वेल। वो तमाम सोरेटिक्स कि जिनमें ये हो रहा है, आर्थराइटिस भी है और सोरेसिस भी है, उसमें इंटरल्यूकिन 17 वाला इनहिबिटर अच्छा काम कर, तो हो सकता है कि हमारे जो सोरेसिस है उसमें TH17 वाला लिम ज्यादा एक्टिव और ज्यादा इफेक्टिव है। हो सकता है कि कुछ अरसे के बाद हम डिस्कवर करें कि जो इंटरल्यूकिन 22 वाले जो बायोलॉजिक्स हैं वो ज्यादा इफेक्टिव काम कर रहे हैं। लेकिन ये सारी जो बायोलॉजिक्स की यूज है ना, ये बहुत सारे फैक्टर जैसा मैंने बताया, अवेलेबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी पे भी डिपेंड है। सर मेरा क्वेश्चन था कि हमें कैसे पता, बस हम ये हिट एंड ट्रायल पे ही डिसाइड करेंगे कि इस ये दिया था फिर। आपके ख्याल में ये पॉसिबल है कि हम हर मरीज को इतना इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी पे जाके और पैथोजेनेसिस निकालें कि इसके कौन सी लिम्ब ऑफ इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है? एक जनरल बातें पता हो सकती हैं। आपको ये पता हो सकता है कि ये सारे के सारे बायोलॉजिक्स विल एक्ट इन सोरेसिस। कितना अच्छा किस पेशेंट में, यू नेवर नो। Once you give up your treatment, अब Cosentyx is not 100% effective in every patient. और जिस patient में Cosentyx effective नहीं होगा, उसका मतलब ये होगा कि वो interleukin 22 वाला patient है। Sir, then we will start for the next. We will switch that one and then we will go to the next. It's expensive treatment with the proper counseling करनी पड़ेगी। इसकी counseling? Patient की के ये कह रहे हैं सर, रहेगा सर इतनी एक्सपेंसिव वो है, मुझे समझ नहीं आया बेटा क्या कह रहे हो। सर ये कह रहे थे बायोलॉजिक्स आर वेरी एक्सपेंसिव, और फिर विदाउट के हमें ये भी नहीं पता कि ये 17 लिम्ब है कि नहीं, ये 22 लिम्ब है, इंटरल्यूकिन 17 लिम्ब है या इंटरल्यूकिन 22 लिम्ब है, तो ऑन वन साइड एक्सपेंसिव अप्रोच है। देखो मेरी बात सुनो, जो इंटरल्यूकिन 22 वाला लिम था ना, जो TH22 का, वो तो बिल्कुल ही नई डिस्कवरी है। उसके ऊपर तो अभी बहुत सारा काम होना बाकी है। ये आप लोगों को सिर्फ सेंसिटाइज करने के लिए बताया गया, क्योंकि ये पैथोजेनेसिस में है और ये फ्यूचर है। लेकिन इस वक्त जो जो अहम लिम है ना, वो TH17 वाला लिम, इंटरल्यूकिन 23 और TH17, ये एक करंट जो पैथोजेनेसिस चल रही है ना,
जिसके ऊपर करंट स्ट्रेटजीज बन रही हैं सोरेसिस की, वो यही है। इसलिए अपने आप को मेरी इस बात से कंफ्यूज ना करें कि TH22 को बहुत सिग्निफिकेंट हैसियत रखता है। ये मॉलिक्यूलर लेवल की रिसर्च होती रहती है और ये होगी तब आगे बायोलॉजिक्स बनेंगे। जरूरी नहीं कि हर रिसर्च कामयाब रिसर्च भी हो, लेकिन अभी तक जो ये रिसर्च थी कि TH1 के अलावा TH17 हेल्पर सेल्स भी हैं, ये एक टाइम टेस्टेड और प्रूवन रिसर्च हुई है जिसने बताया है कि इसकी वाकई एक इम्पॉर्टेंट सिग्निफिकेंस थी। इसीलिए इंटरल्यूकिन 17 इनहिबिटर्स वर्क्ड वेरी वेल इन सोरेसिस एज कंपेयर टू ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर अल्फा इनहिबिटर्स। ठीक है, इंटरल्यूकिन 22 को और TH22 को फिलहाल अपने जहन में एक तरफ रख के लॉक कर, उनकी अहमियत नहीं है इस वक्त। अहमियत इस वक्त इंटरल्यूकिन 23 और 22 की है। इसके अलावा जो TH1 के साइटोकाइंस हैं वो सारे इम्पोर्टेंट। सर एक और क्वेश्चन था, सर साइटोकाइंस तो नहीं हम करवा सकते ना लैब्स के जरिए? नहीं नहीं कि जैसे हाँ नहीं, नॉट अवेलेबल। ये तो सिर्फ और लेबोरेटरीज में हो रहा है कि विच आर डूइंग द मॉलिक्यूलर रिसर्च। ठीक है, ओके सर, ठीक है, कल 9 बजे बायोलॉजिक्स को डिस्कस करेंगे। तो सो लॉन्ग एंड खुदा इंशाल्लाह। थैंक यू सर, थैंक यू सर, अल्लाह, थैंक यू सर, अल्लाह।